दुनिया करे जिस पर नाज उस अभिमान का बेटा हूँ। दुनिया करे जिस पर नाज उस अभिमान का बेटा हूँ। हाँ, मुझे फक्र है और गर्व से कहता हूँ, मैं किसान का बेटा हूँ। दुनिया बनाई है ईश्वर ने, चलो मान लेता हूँ, पर मानस जीवन का जो करे पोषण उस धरती के भगवान का बेटा हूँ। हाँ, मुझे फक्र है और गर्व से कहता हूँ, मैं किसान का बेटा हूँ।